हेलो गाइस, आज मेरे पास है एक नोकिया का फ़ोन नोकिया 2। इसका बैटरी कनेक्टर जो है वो टूट चुका है। आइए आज देखते हैं इसको कैसे जंपर करते हैं। और अभी आपको जो सिग्नल की लाइन है बैटरी की, पॉजिटिव, ग्राउंड और एक है सिग्नल, उसको आपको फाइंड करना है कहाँ पर है ये। तो अभी देखिए, अभी मैं जहाँ पर सोल्डिंग कर रहा हूँ वहाँ पर इसकी पॉजिटिव की लाइन है और ये आपका हो गया ग्राउंड का लाइन। और बीच में ऊपर जो है वो है आपका बैटरी सिग्नल का पॉइंट। अभी ये बैटरी परसेंटेज दिखाने के लिए जो सिग्नल का पॉइंट है, इसमें जंपर वायर लगाना है मुझे। ये इस यहाँ पर मैं मोटा मोटा तार लगा दिया था। तो अभी इसको चेंज करते हैं और फिर लगा के अब दिखाते हैं आपको। ये देखिए कनेक्शंस कैसे मैंने किया है, ऐसे ही करना है आपको। देखिए दोस्तों, हमारा फ़ोन सक्सेसफुली ऑन हो चुका है। इसमें पहले दिखा रहा था बैटरी टेम्परेचर लो, यही प्रॉब्लम था। अभी ये ठीक हो चुका है। और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिले तो
सब्सक्राइब करना और लाइक भी कर देना। थैंक यू दोस्तों।